अब स्वागत है दोस्तों दूसरी वीडियो में। अब दोस्तों इस वीडियो में यहाँ जो वन प्लस का केबल है इससे अपने मोबाइल को चार्ज करूंगा और लगभग कितना समय लगेगा वो आप इस वीडियो में देखें। वैसे आप कमेंट करके बताइएगा कि कितना टाइम लगना चाहिए एटलीस्ट कम से कम। चलिए यहाँ पर ये वीडियो को देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आएगा थोड़ा सा भी तो लाइक जरूर कीजिएगा। तो इसी के साथ दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा। प्लीज अगर वीडियो तो सही पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पे और भी वीडियो देखिएगा। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए नमस्कार।